हेलो हेलो। हम्म। चल ठीक है। क्या भाई तू लोग इतना जल्दी मर जा रहा है? इतना ठंडा क्यों लग रहा है रे साला? गन ही नहीं मिल रही, क्या करेगा तो। पिस्तौल ऐसा ही होता है पिस्तौल देख। शॉटगन हम तो नहीं मिल रहा। हेलो हेलो, ऑल पे है कोई? ऑल पे है कोई? मादर चौदह मिस हजार टाइम में मेरा हाँ बाहर भाई। निकलो। ओल पे मेरे तेरा पिछला बाप। लग गया। पिछला लग मैं कल जा गया था, बात करने लगा तब तक साला मर ही गया। क्या? हाँ भाई, दोस्त स्क्वाड आया है। अबे साले साले फिर क्या है? ये कुत्ते नीचे गिरता है और गुस्सा आता है मेरे को। अरे क्या साली। अरे अभी लेफ्ट में तो लेफ्ट में तेरा सीधा। हाँ, ये सीधा वाला। हाँ, हाँ, इधर गया। देख कर ना। क्या करना? अबे दीपक लड़के में Marked a बंदा है location. पीछे। हाँ हाँ हाँ। उसी में बंदा है। डैमेज खाया है वो से। थोड़ा हेलमेट नहीं है ना, ये दिक्कत। ये कौन था वो महान व्यक्ति? अपना टीम का नहीं था ना? नेट पे का। लूट के तो इधर आ रहा है। हेलमेट लेने के लिए मिल रहा है। हम रोड क्रॉस कर लिया है। देख दीपक ठीक से रहना अभी तू। ए, हाँ हाँ, गया तू साथ अभी? में ही गया। अरे क्या बात कर रहे हो? हाँ। चलो हेलमेट एक तो छोटा से पति कम से कम। सब इधर है। Marked a location. Marked a location. पूरा टीम है इधर।
हाँ, आजा आजा आगे आजा आगे आजा। तो है वो। वहीं पे है ना, नॉक वहीं पे। ओ भाई किसी का VSS है। तू तो बोल रहा है आजा, तो वहीं पे। आ गया रे आ गया। हाँ चारों लोग चला हुआ है ना। इधर राइट करो, छोटा वाला घर पे। Watch out! कवर दे रहा हूँ। बात है किससे नेट पे गया है? अबे नेट बे, पे गया है। कुछ कर दिया भाई। खुश हो गया मेरे पे। नहीं होगा कुछ। अरे, छोड़ा आ रहा है नीचे आ चुका जल्दी है कर जन। जल्दी जल्दी कर। नीचे आ रहा हूँ। नॉक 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 नॉक। एक बार आ रहा हूँ नीचे वाला। लेफ्ट आ गया। पूरी तो एग्जिट किया। एक जगह मत रहे यार, सब साथ में ना कर दो। हम साइड पे। नहीं नहीं नहीं, लेफ्ट में, घर में घर में। वो वाला छोटा वाला ब्लू वाला नहीं नहीं खेल दिया। नहीं, सामने टीपी पे ले रहा था तो। यहाँ पे Marked a location. सब पीछे आ गए। ये घर है सामने का घर है ना उसके पास। सूरज तो यहाँ देखा, मैं पीछे से जाता हूँ। सूरज आ तू मेरे ठीक साथ। है। अबे सूरज कहाँ गया? अरे दो जना है। चल सही है एक को नॉक किया सही है। उसको नॉक रहने दे अभी। यहाँ देख दूसरा वाला आ रहा ओ है ये वो रहा रहा। ये रहा। क्या हुआ, चला क्यों क्या तुम? यहाँ पे Marked a location. ऑल रेडी। अब एग्जिट एग्जिट मत करना। नो प्रॉब्लम। साला छत पे खेलता है गांडू लोग। तो गन दे दे मुझे भी। साहिल का गोल ही नहीं है मेरे। मैं तो खाली मेरे से ले लो। देना। हाँ तो सही था। देना। देने से बैरल पड़ा हुआ था क्या? नहीं बता। पूछ रहे बैरल किसमें पड़ा हुआ था क्या? स्केस लेके बोल रहा था हमको 16 में। कहाँ है? M4 तो है मेरे पास। Enemies ahead. एमपी का होगा 300 गोली मेरे पास। मेरे पास भी 300 गोली है। I got supplies.
बोला बैठ। 7 का गोली होगा तो पता। मेरे पास है, मेरे से ले ले। अगर नस लगेगा तो स्कारल है, इसमें स्कारल Marked किसे an चाहिए? enemy's death crate. एलिट नहीं है मेरे पे। चल दीपक चल, अब मत लूट, अब बहुत लूट। सब जिंदा है ना? हाँ सब है। मेरे पास भी नहीं। यहाँ लूट लेता है ये। Marked a location. लोग लूटेंगे। मेरे पास भी- तो सामने गाड़ी मानस कर को छोड़ना नहीं, जो करे जरूर नहीं। सामने गाड़ी है, दिख रहा है। मत ले बे, मत ले प्रतीक भी। ए, अपने पे तेल नहीं है प्रतीक, मत ले। तेरे बगल में बचिया साला लोग। बैठ बैठ अबे नीचे नहीं है रे, को मेरे को। हीलिंग वोलिंग गोली वोली कुछ नहीं है। लाइक एमपी से मारना पड़ेगा, गाड़ी घंटा उड़ेगा। कहाँ कह रहे हो? लूटेड आ गया। ए, गाड़ी में पेट्रोल बच गए। किसी को 7 का गोली चाहिए तो बता, मैं दे देगा। मुझे दे। क्या यूएमपी का यहाँ पे मेला लगा है? ये रहा। I got supplies. Marked a location. चल। ये लोग लूट रहे हैं। भाई आगे दो दो फ्लैट चला हुआ है। तो प्लेयर ही पकड़ रहे हैं। अरे यहीं पे है। और अब बंदा लोग दिखा मेरे को खुला में, ठीक एक है। ड्रॉप के लिए। हाँ बहुत दूर है पर। अबे यहाँ खुला में है बे, चल चल गाड़ी में जल्दी बैठ ना रे। देना गाड़ी से साला पहले। ओ भाई रुक प्रतीक। क्या ही लैग हो रहा है रे, बाप रे बाप। 1 किल हो गया मेरा। एक गाड़ी गया था हाँ पीछे। कहाँ से मार रहा है? अबे
पीछे गाड़ी है। मारा गाड़ी। तो लोग पीछे गाड़ी ना है। ना हाँ, गाड़ी वाला। रुक ना, तो लोग मर गया सब। दीपक दोनों ऑल डेड है। हाँ ऊपर सब मर गया ऑल ना। डेड है, ऑल डेड है। हाँ अच्छा ऑल अच्छा। डेड है। ऑल डेड है। हाँ रे भाई। नहीं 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 है, नहीं है, नहीं है, आगे आगे पेड़ में है। हाँ आगे का पेड़ पेड़ में में है? है। हाँ हाँ, मार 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 मार। नॉक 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 किया हम। सब साला नौकरी वाला मारने गया था 1 घंटा। कहाँ है? दीपक दीपक तू सूरज को ले, सूरज को ले, पहले सूरज को रेव दे। हम खत्म, ले ले ले। रोहित को हाथ लगा, हाथ लगा, उसको हाथ लगा। लगा दिया लगा दिया लगा दिया, चुप रहे अभी। बाप रे। किट नहीं है, किट नहीं है, लूटना अभी। यहाँ पे इतना बहुत सारा सारा किट मारा है। है हम लोग। चलो तुम डिस्टर्ब कर देते ले। इधर इधर ले ले। दीपक एकदम सही किया, गाड़ी उड़ा दिया है साला। अरे भाई, सेवन का गोली है किसी के पे? बहुत सारा। ओ शिट। एक और गाड़ी है क्या रे? सब और गाड़ी है। रुक अबे दीपक, अबे, एक ही बचा, सूरज ऊपर से मार। हाथ लगा, आराम रिवाइव से दे रहा सूरज, है, रिवाइव आराम दे से रहा है। सूरज। तू लोग जल्दी आ, एक ही बचा था। अबे हम रेव दे रहा है, रेव दे रहा है। ओ भाई रुक, एट साला हट। क्या कर रहा है भाई? में आ गया घंटा। पीछे आ सूरज, पीछे आ। ये भी जल रहा है। कहाँ पे, कहाँ पीछे पे? आ, अबे यार इसको, मेरे पे आ, कोई मेरे पे आ। ये सब कोई एक ही मेरे पे जगह आ क्यों आता है रे? हम समझ नहीं रहे हैं। मेरे पे आ दीपक, हम मेरे पे आ जल्दी। दीपक जल्दी आ, दीपक जल्दी आ, दीपक जल्दी। मेरा अगला पे। किल किल किल, दोनों खत्म, दोनों खत्म। सूरज को दीपक को बता, हाँ दोनों खत्म। तुम लोग बताए कि नहीं? अरे दोनों खत्म। प्रतीक को साला तू क्या किया? प्रतीक कैसे फिर नॉक हो गया रे? चलो कोई आया नहीं बस, भाई एकदम खुला में था मस्त। देख ना, दोनों को एक ही जगह मारा है, दोनों को एक ही स्प्रे में ले लिया। अबे अबे अभी जल्दी जोन पे, जोन पे चल भाई। तू लोग आ सकता था एक जन। अबे देख, हम देखा ना प्रतीक कहाँ। अबे जब गाड़ी ले भाई, यही फटा हुआ गाड़ी ले। चल जोन में, बाइट बाइट बाइट। ए ओला ओला, आगे आगे गाड़ी है इन लोग का, अच्छा वाला गाड़ी है। मुझे पता था तू भी आ सकता था, दीपक, तू तीनों में से कोई भी आ सकता था आराम से। अबे गांडू साला, हम दोनों बंदा को हम मार रहा था, कैसे आता रे? चला चला, अब चला रे कोई। बंदा मारते समझ में आता है, ऐसे ब्लीड होकर मारने में बड़ा गुस्सा आता है।
तेरे को सूरज रिवाइव नहीं दिया था क्या? अरे वो नहीं आता मारने के लिए, रोहित कहाँ कवर कर लिया। हम साला कहाँ कहाँ से बचा लेते हैं। हमको लगा ये साला सूरज तेरे को रिवाइव दे रहा है। छोड़ छोड़ अब। क्या? अबे हम लोग फिर जोन में आ रहे हैं। चल जोन में चल, जोन में चल, सूरज तू चला, तू ही चलाएगा इस साल। ले चल। गाड़ी लगा है। नहीं लगा, ये ले चलता ना, ये कंपाउंड में लगता। क्या कर रहा है? क्या किया रे सूरज तू ये? गाड़ी लगा हुआ था इधर उधर। स्क्वाड हाउस ले, स्क्वाड हाउस। गाड़ी लगा नहीं था रे, हम तो ऐसे ही बोला, हमको लगा लगा है। हाँ लगा है तो गाड़ी। ओ भाई हम इसमें नहीं, वो वाला करते हैं। इसमें भी है, इसमें Marked भी a है। location. अबे साला ऊपर ही है, ऊपर ही है। ओ सर वाला घर में भी है। ऊपर में एक बंदा तो रस कर सकता है भाई। हाँ ऊपर में है, यहाँ पे है एक, देखा हम। तो ऊपर में एक बंदा है तो रस कर सकता है। ठीक है ठीक है, वो देख रहा है साला रखा हुआ है क्या क्या। मतलब सब साथ में करता है ना भाई। साला देख रहा है इसको। अबे तू लोग आएगा कि नहीं बता जल्दी, तब हम जाएगा। तो आगे वाला 3 स्टोरी में है, आगे वाला 3 स्टोरी में। इस साइड वाला में भी है। ओहो सूरज, हाँ रे, सूरज इस साइड आ गया है, इस साइड आ Marked a गया। हाँ location. वॉल में देख, वॉल में देख अच्छा से। हाँ पीछे का वो देख के।
मार इसको सूरज, ए चुप मार इसको। साला इतना कंप्लीट सही है क्या सही है रिकॉर्ड सही कर है। रहा है गन को हट। मेरा कर लो मौली पे कहाँ पे? अबे तू मत देख तू मत देख तू मत देख दीपक, मत देख भाई प्लीज, मेरे तू मत देख तू मत देख तू मत देख। पीछे से भी है पीछे से। बैग बजाएगा फिर भी। मेरे को तो पड़ ही रहा था अभी। उतना तो बैग नहीं समझा, ऐसा ऐसा मार। तो बात बस जा। आ ऊपर आ ऊपर आ। झुक के रहना दीपक। एक सूरज दरवाजा दीपक अपना पीछे में वॉल रखना पे, नहीं तो तुम पीछे से नॉक हो जाएगा वो घर से। हाँ तेरा पीछे वॉल होना चाहिए। हाँ। हम्म? 10 गोली मार के रिलोड कर रहा है, घंटा मिलेगा। हम्म तीनों एक ही जगह, एक लेकर खत्म। अरे वो कार नहीं लग रहा है। चुप चुप एक और आता है। हाँ उसको तो नॉक किया। गाड़ी ओ ले shit। ये देखो हट हट तू लोग हट। अब मर हाथ लगा। रुक जा रुक जा रुक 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 रुक। बे रुक रहा है भाई। रुक जा। ओ भाई लकी। मेरे को कोई टच करेगा टच करेगा टच करेगा। यहाँ से हट रहे सूरज, वो फिर खोलेगा ले। नेड़ा दीपक तेरे पे। हाँ ठीक है। सेफ होगा। इस तरह क्या क्या रखा था रे, टेक्स उटेक्स सब रखा था ये तो। हमको पता भी नहीं लूटा हुआ है सब। देख किस टेक्स कर रहा है। ये तो अपना सामने वाला बिल्डिंग में है। देखना भाई अब वो भी मिलेगा तो नहीं भाई। खतरनाक बना है भाई। जोन किसी का वो साइड से जा। अरे उसका साला बात हो सकता है। बस जोन में जा रहे थे। हाँ ये बालकनी से जा, बालकनी से जा रहे थे कैसे नहीं, बालकनी से कूद के जा। हाँ ऐसे चल कर पीछे जम कर साइड से जा पूरा। नहीं आगे वाला 3 स्टोरी में। हाँ वही थोड़ी छोड़ दी। है ना, पर यहाँ से क्या मस्त एंगल मिलेगा ना भागेगा तो। कौन कर रहा है ये? फेंक नीचे, फेंक फेंक नेट फेंक नेट।
नेट नेट फेंक नीचे वाला खिड़की में। ओ भाई नॉक अंदर। चल जा। एक बंदा वहां से कितना है ऊपर नहीं की- मालूम, रुक जा, हम तो यही बोलेगा। पूरा नीचे है। ये मेरे को नेट फेंक जा अंदर। किस दे अंदर दे नेट फेंक। नहीं है नहीं हाँ सूरज, पूरा दस सारे ऊपर के पास। घूम के जा पीछे। अरे भाई वो सोने कंप्लीट कर रहे हैं। ओ भाई ऊपर ही है क्या? भाई बाबा भाई कूद गया। ऊपर है। नीचे वाला कंप्लीट कर दे किसी से। मार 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 नेट मार मार मार। ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई क्या सूरज? ओ भाई ये डालना साला, ये नहीं डाला ना मार देगा तेरे को कसम से।